अस्सलामुअलैकुम। तमाम भाइयों को अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। जो भाई ने वो मेरे चैनल शर्जील इलेक्ट्रिक डाई को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तमाम अहबाब का शुक्रिया। अल्लाह पाक तमाम को सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए और तमाम को कामयाबी अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा मीन। आज मैं आपके लिए मेन बोर्ड की वायरिंग लेके आऊँ, यानी कि पैनल बॉक्स मेन डीपी की वायरिंग आपको समझाऊँगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त प्रैक्टिकली आपको समझा रहा हूँ ड्राइंग के ज़रिए। तो ये देखिए, हमारे पास मेन सर्किट ब्रेकर है एमसीबी। ये सर्किट ब्रेकर सिंगल 1, ये 2 और ये 3, 3 सर्किट ब्रेकर हो गए। तो एक मेन एमसीबी हो गया। ये हमारे पास न्यूट्रल जो है, तो ये मेन है, फेस भी ये मेन वायरें हैं। ये न्यूट्रल के कनेक्शन सब यहाँ पे आएंगे। तो इसमें जनाब वाला 3 कमरों की फ़र्ज करें, हम वायरिंग कर रहे हैं। 3 हमारे पास पॉइंट है मेन जिसके हम वायरिंग कर रहे हैं। तो आपको मैं कनेक्शन समझाऊंगा बहुत ही आसान तरीके से। ये देखें जनाब वाला, ये हमारे पास न्यूट्रल वायर है। न्यूट्रल वायर को ये देखें, जो हमारा मेन एमसीबी ब्रेकर है उस पर न्यूट्रल का पॉइंट दिया हुआ है। हमने न्यूट्रल को ऊपर की तरफ दे देना है पॉइंट। ये हमारी मेन वायर इसके साथ हो गई क्रॉस, मेन सर्किट ब्रेकर में आ चुकी है। तो फेस जो होगा उस जगह पर एल लिखा होगा, तो जो फेस पॉइंट है उसको एल वाले पॉइंट के साथ जोड़ देना है। ये हमारा एमसीबी ब्रेकर है। मैंने हमेशा ऊपर वाले 2 पॉइंटों में लगाई जाती हैं। ठीक हो गया। तो इसी के साथ जनाब वाला न्यूट्रल को हमने न्यूट्रल कनेक्शन में लेना है नीचे से सप्लाई की। ये देखिए, ये न्यूट्रल हो गई हमारी। ये हमारे पास फेस पॉइंट है एल वाला। इसको जनाबे वाला हमने सर्किट ब्रेकर के साथ इस तरीके से नीचे जोड़ देना है, इस ब्रेकरों के पॉइंटों में लगा देना है। ये हमारा फेस जो कनेक्शन है वो मुकम्मल हो चुके हैं। ये देखिए, ये हमारी फेस वायर एक आ चुकी है, ये दूसरी हो चुकी है और ये तीसरी। पहली वायर को इस तरीके से हम लेके जाएंगे, पहले सर्किट ब्रेकर में लगा देंगे। दूसरे को जनाब वाला, दूसरे फेस को, लाल वायर को हम दूसरे सर्किट ब्रेकर में लगा देंगे सिंगल ब्रेकर में। तीसरी को तीसरे सर्किट ब्रेकर में। ठीक हो गया। ये हमारे पास जो फेस के कनेक्शन है वो बिल्कुल ही मुकम्मल हो चुके हैं। अब हमारे रह गए हैं न्यूट्रल वाले कनेक्शन। तो ये हमारे पास 3 वायर न्यूट्रल वायर की हैं। ये देखें, ये न्यूट्रल है। न्यूट्रल को हमने ये कनेक्शन होती है, कनेक्शन डब्बी में लेके आएंगे। ये किस्म के कनेक्शन सब के सब हमने न्यूट्रल इस जगह पे ज्वाइन करने हैं। ये न्यूट्रल 1, ये न्यूट्रल 2 और ये न्यूट्रल 3। ये देखें, बहुत ही आसान तरीक़ाकार है इसका। इसी के साथ हमारे कनेक्शन मुकम्मल हो चुके हैं। सबसे पहले मेन वायरें जो हैं वो एमसीबी ब्रेकर के मेन पॉइंट पे लगानी है। न्यूट्रल एन वाले पॉइंट पे लगा दें, फेस को एल वाले पॉइंट पे। तो ये हमारी इनपुट हो गई। जो आउटपुट होगी वो ब्रेकर के निचले हिस्से, नीचे वाले पॉइंटों से दी जाएगी। न्यूट्रल को न्यूट्रल कनेक्शन पर देना है। तो जो हमारे एल है फेस वाला, उससे वायर हमने लगा के सर्किट ब्रेकर 1 में देनी है, सर्किट ब्रेकर 2 में देनी है और सर्किट ब्रेकर 3 में देनी है। जो हमारे फेस लाल वायरें होंगी, एक को हमने सर्किट 1 में लगाना है, दूसरे को सर्किट ब्रेकर 2 में लगाना है, तीसरे को सर्किट ब्रेकर 3 में लगाना है। अब हमारे पास न्यूट्रल वायरें 3 बचेंगी। पहली को भी हमने न्यूट्रल कनेक्शन में लेके आना है, दूसरी को भी, तीसरी को भी। इसी के साथ हमारे कनेक्शन मुकम्मल हो गए हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।